हेलो ब्रदर, रेलवे स्टेशन जाने के लिए कितने रुपए लोगे? 10 रुपए, 10 रुपए, 10 रुपए। ठीक है, चलो चलते हैं। शहर के अंदर आ जाओ। चलो 30 रुपए निकालो। क्या? तुमने तो पहले बोला था कि 10 रुपया। मैंने तुमको क्या बोला था? 10 रुपए, 10 रुपए, 10 रुपए। हुआ ना 30 रुपया? नहीं, तुमने तो मेरे साथ चीटिंग कर रहे हो। ऐसा है तो चलो मैं कार से उतरता हूँ। बहुत ज्यादा बोल रहे हो, मेरे को नहीं बैठना है तुम्हारा कार के अंदर।